नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो के जरिए बताने जा रही हूँ जानिए खांसी के उपाय। प्यारे दोस्तों, सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ ऐसी बीमारियां होती है जो अमूमन हर समय कभी न कभी किसी को आ घेरती है। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से जी नहीं पाते हैं, आपका किसी चीज में मन नहीं लगता, आपको कुछ खाने का जी नहीं करता और आप हर वक्त बेचैन रहते हैं। खांसी बदलते मौसम, ठंडे गर्म खाने पीने और फिर धूल या किसी अन्य चीज के कारण भी ये समस्या आपको आ घेर लेती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज्यादा होती है। तो आइए आज हम आपको खांसी से बचने के कुछ आसान से उपाय बताने जा रहे हैं। खांसी होने पर एक बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर आप मुंह में डाल लें और तब तक चूसते रहें तब तक कि ये फूलकर मोटी ना हो जाए। उसके बाद आप इसे चबा करके गुनगुना पानी पी लें। ऐसा करने से आपको खांसी में राहत प्राप्त होगी। सप्ताह में एक बार बड़ी इलायची को तवे पर भूनकर पीस करके आप गर्म पानी के साथ सेवन करेंगे तो आपको कभी भी सांस की प्रॉब्लम नहीं होगी और फेफड़े स्वस्थ रहेंगे, साथ में सर्दी जुकाम भी नहीं लगेगी। 1 चम्मच अदरक का रस लें, उसमें 1/4 शहद मिलाएं, चुटकी भर हल्दी, स्वाद अनुसार काली मिर्च और काला नमक डाल करके आप अगर चाटेंगे तो आपको खांसी से राहत प्राप्त होगी। सोंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें जब तक कि 1/4 ना रह जाए। इसका सेवन आप गुनगुना होने पर करें, वो भी दिन में 3 से 4 बार। ऐसा करने से आपको फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी में राहत प्राप्त होती है। तुलसी के पत्ते 5 काली मिर्च, 5 नग काला मुनक्का, 6 ग्राम गेहूं के आटे का चोकर, 6 ग्राम मुलट्ठी और 3 ग्राम बनफसा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबालें। आधा रहने पर ठंडा कर छान लें, फिर गर्म करके आप इसे पतासे मिलाकर रात को सोते समय गरम गरम ही पिएं और चादर ओढ़कर सो जाएं तथा आवाज से बचने का प्रयास करें। कैसी भी खुश्क खांसी हो ये ठीक हो जाती है। काली मिर्च, हरड़े का चूर्ण तथा पीपली का काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार पीने से खांसी जल्दी ठीक होती है। 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। मूली का रस और दूध को बराबर मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 6 बार लेने से शीघ्र लाभ प्राप्त होता है। हींग, काली मिर्च और नागरमोथा को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। प्रतिदिन भोजन के बाद 2 गोलियों का सेवन करने से खांसी और कफ में लाभ मिलता है। 1 चम्मच अजवाइन एवं हल्दी मिलाकर गर्म कर लें, फिर उसे ठंडा होने के बाद शहद मिलाकर पीने से खांसी जल्दी से दूर हो जाती है। खांसी होने पर सेंधे नमक की डली को आग पर अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लें। उसके बाद इस नमकीन पानी को पी लीजिए। ऐसा पानी 2-3 बार पीने से आपको काफी राहत प्राप्त होगी। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। हींग, त्रिफला, मुलट्ठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फायदा मिलता है। भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से हर तरह की खांसी में फायदा होता है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी शीघ्र ही समाप्त हो जाती है। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी के पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना पिएं। इसके लगातार सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह समाप्त हो जाती है। खांसी होने पर खांसी को रोकने के लिए मूंगफली, चटपटी व खट्टी चीजें, ठंडा पानी, दही, अचार, खट्टे फल, केला, कोल्ड ड्रिंक, इमली, तली भुनी चीजों का सेवन करने से बचें। सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर आप खाएंगे तो आपको जल्दी आराम मिलेगा। पान का पत्ता, थोड़ी सी अजवाइन, चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेने से खांसी ठीक हो जाती है। पतासे में काली मिर्च डालकर चबाने से भी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। खांसी होने पर कई बार आईना देखते रहने से खांसी दूर हो जाती है। नमक की डली मुंह में डालकर चूसते रहने से भी खांसी आनी बंद हो जाती है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करूंगी कि आप इस प्रयोग को करके जल्दी से राहत प्राप्त करेंगे। पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।